मिताई जात छोड़ देला जब जब समय होला कमजोर त हर कोई साथ छोड़ देला। कितना कमा लेती हैं डेली? दिन में 300 400 200 250 बस। ना कोनो हाट ना बजरिया से होला। ट्रेन में फिर क्यों गाती हैं? पैसे के लिए। मेरे फैमिली से पैसा का कोई सपोर्ट नहीं है। वो लोग तो खुदे मजदूरी करके अपना पेट पालते हैं, तो कहाँ से आएगा पैसा। किस्मत बदले दागा अर्जी बात तो हराया जा, अब सुन ला बतिया गौर से, बस इतने करिए राम जी, दिल लागे ना अब केहू और से। ज़्यादा तो नहीं, आगे कुछ नहीं, बस एक छोटा सा सिंगर बनना है और कुछ नहीं। छोटा सा सिंगर बनना है। हाँ, इतना इतना बन सके कि अपने माँ बाप का खर्चा चला सके, अपने माँ बाप को पाल सके बस। अभी हमारे बगल में जो खड़ी हैं इनका नाम चांदनी चंचल है। ये अभी सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल हुई हैं और वायरल होने का कारण ये है कि ट्रेन में घूम घूम के गाना गाती हैं और कुछ एल्बम भी की हैं। कब से आप ट्रेन में गाना गा रही हैं? 2 साल से गाते हैं। 2 साल से गा रही हैं? जी। अच्छा, मतलब कितने घंटे आप ट्रेन में गाती हैं? यहाँ से पटना से बनारस जाते हैं, बनारस से पटना। दिन भर में ये सिलसिला कितने बार चलता है? बस इधर से जाते हैं उधर से लौटे, सुबह में जाएंगे बनारस, शाम में लौट जाएंगे। अच्छा अच्छा। और आप एल्बम भी की हैं, अभी तक कितना एल्बम कर चुकी हैं? ज़्यादा नहीं होगा, 20 25 30 ऐसे ही होगा। अपने ही पैसा से किए हैं। बबीता राज के नाम से मेरा पहले गाना आ चुका है। ट्रेन में फिर क्यों गाती हैं? पैसे के लिए। मेरे फैमिली से पैसा का कोई सपोर्ट नहीं है। वो लोग तो खुदे मजदूरी करके अपना पेट पालते हैं, तो कहाँ से आएगा पैसा। इसलिए हम ट्रेन में पैसा गा करके पैसा लेते थे और अपना उसी पैसा से अपना रेंट वगैरह हो, रूम का पटना में रहते हैं, देते हैं और एल्बम करते हैं। कितना कमा लेती हैं डेली? दिन में 300 400 200 250 बस। 300 400 200 250, मतलब जैसे लोग दे दिए उतना कमा। जिसका मन हुआ दिया, जिसका नहीं मन हुआ नहीं दिया। अच्छा, अभी तक आप कहाँ से आइडिया है कि ट्रेन में हम गा के कमा ले पैसा, उसे रेंट भी दे दे, अपना एल्बम भी कर ले? आइडिया नहीं है, लेकिन गायकी का शौक़ है तो क्या करें, और पैसा भी चाहिए। और कोई जॉब तो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि किसी यहाँ जॉब करेंगे तो फुल टाइम काम कराएगा, तो गाना कब रियाज कर पाएंगे, कब कर पाएंगे, इसलिए नहीं। अच्छा, रियाज भी करती हैं? हाँ। आपका फेवरेट गाना कौन सा है? जो ट्रेन में गाते थे। नजर के बान मत मारा संवरिया तू धारा जइबा, इनाम पहिले से बदनाम बा, तू औरी बदनाम कहरा जाइबा, नजर के बान मत मारा संवरिया तू धारा जाइबा। कोई और गाना? ये गाना गाते हैं। हित परित हिताई मिताई जात छोड़ देला जब समय होला कमजोर, जब समय होला कमजोर त हर कोई साथ छोड़ देला, समय होला कमजोर त हर कोई साथ छोड़ देला। हिंदी का कोई गाना? कजरा मोहब्बत वाला अखियों ने ऐसा डाला, कजरा मोहब्बत वाला अखियों ने ऐसा डाला, कजरे ने ले ली मेरी जान, हाय रे मैं तेरी कुर्बान, दुनिया है मेरे पीछे लेकिन मैं तेरे पीछे, अपना बना ले मेरी जान, हाय रे मैं तेरी कुर्बान। अच्छा, आप कौन से सिंगर को ज़्यादा पसंद करती हैं? ऐसे सभी लोग को पसंद करते हैं। भी एक होता है ना कि फेवरेट होते हैं। नहीं, सभी लोग खेसारी पवन भी। सभी लोग तो नहीं फेवरेट हो सकते, कोई एक ही फेवरेट होता है। एक ही नहीं, सभी लोग का गाना हम सुनते हैं, क्योंकि अभी हमको सीखना है बहुत कुछ, इसलिए सभी का गाना। पवन सिंह का कौन सा गाना आपको अच्छा लगता है? पवन भैया का गाना अच्छा लगता है ये, ना कोनो हाट ना बजरिया से होला, मरिया के रोग हा नजरिया से होला। पवन सिंह का कोई नया गाना जो अभी ट्रेंडिंग में हो?
क्योंकि अभी मेरे पास फ़ोन नहीं है जो अभी उनका नया गाना सुन सके, इसलिए नहीं याद है। खेसारी लगा कोई गाना? किस्मत बदले दागा अर्जी बात तो हराया जा, अब सुन ला बतिया गौर से, बस इतने करिए राम जी, दिल लागे ना अब केहू और से, बस इतने करिए राम जी, दिल लागे ना अब केहू और से। अच्छा, हिंदी में कौन से सिंगर को पसंद करती है बॉलीवुड में? हिंद नया कक्कर और अभी मेरा फीवर हुआ, तबीयत थोड़ा ख़राब है इसलिए। फिर भी एक दो लाइन दोनों कोई का हो जाए। हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो, हम अकेले हो ना जाए, दूर तुमसे खो न जाए, पास आओ गले से लगा लो, चांद मेरा नाराज है, ना बात करे ना मिलता है, कैसे उसको समझाऊं, ना समझे रिश्ता दिल का है। अच्छा, आगे क्या करना है इन फ्यूचर? मतलब एल्बम ही करना है या फिर कुछ और भी करना है? बस ज़्यादा तो नहीं, आगे कुछ नहीं, बस एक छोटा सा सिंगर बनना है और कुछ नहीं। अच्छा, छोटा सा सिंगर बनना है। हाँ, इतना बन सके कि अपने माँ बाप का खर्चा चला सके, अपने माँ बाप को पाल सके बस। मतलब जब माँ बाप, बच्चा छोटा होता है तो माँ बाप सोचता है हम बच्चे को पाल सके, लेकिन अभी आप सोच रहे हैं अपने माँ बाप को पाल सके। जी बिल्कुल, क्योंकि माँ बाप का जो हालात है हमसे नहीं देखा जाता है, और किसी भी बच्चा को नहीं देखा जाएगा जब माँ बाप बुरे हालात में हो। तो यही, ज़्यादा तो हमको नहीं, बस छोटा ही बस सिंगर बनना है ताकि अपने माँ बाप का अच्छे से ख्याल रख पाएँ। अच्छा, आपका कोई गाया हुआ गाना हो खुद का? मेरा गाना है, नैया डोले सैया डोले पलंग के पलैया डोले, नैया डोले आए है पलैया डोले आए है, नैया डोले सैया डोले पलंग के पलैया डोले। तो इनका नाम चांदनी चंचल है, जो कि काफ़ी गरीब घर से आती है, ट्रेन में गा के अपना गुजारा चलाती हैं, हर एक चीज़ अपने ज़रूरत का जो भी चीज़ होता है खुद से कमा के उसको पूरा करती है, चाहे वो एल्बम बनाना हो, घर का रेंट देना हो, या फिर जो भी ज़रूरत का चीज़ हो। पटना से बनारस तक जाती हैं ट्रेन में गाते हुए, और बनारस से पटना तक आती हैं ट्रेन में गाते हुए। डेली का 300-400 कमा लेती हैं, और सपना है कि एक सिंगर बने, छोटा सिंगर बने जितना में हम अपना खर्चा और अपने माँ बाप का खर्चा चला सके। आई खबरों के लिए बने रहे। जय हिंद।